था आम्रपाली का घर मेरे ननिहाल के उत्तर। आज भी हर पूनों की रात खाली कटोरा लिए हाथ गुजरती है वैशाली के खंडहरों से बौद्ध भिक्षुणी आम्रपाली। अगल बगल नहीं देखती, चलती है सीधी मानो खुद से बातें करती। शरतकाल में जैसे कमंडल व मंडल बनाने की खातिर पकने को छोड़ दी जाती है लतर में ही लौकी। पक रही है मेरी हर मांसपेशी, खदर बदर है मेरे भीतर का हहाता हुआ सत। सूखती टटाती हुई हड्डियां मेरी मरे कबूतर जैसी इधर उधर फेंकी हुई मुझ में। सोचती हूँ क्या वो मैं ही थी, नगर वधु पज्जी संघ के बाहर के लोग भी जिसकी एक झलक को तरसते थे। ये मेरे सन से सफेद बाल थे कभी भौरे के रंग के, कहते हैं लोग नीलमणि थी मेरी आंखें, केले के फूलों सी झक सफेद दंत पंक्ति। खंडहर का अर्धध्वस्त दरवाजा है अब जो जीवन मेरा बदला बुद्ध मिले। बुद्ध को घर न्योत कर अपने रथ से जब मैं लौट रही थी, कुछ तरुण लच्छवी कुमारों के रथ से टकरा गया मेरे रथ का धुर से धुर, चक्के से चक्का, जुए से जुआ। लच्छवी कुमारों को ये अच्छा कैसे लगता, बोले वो चीख कर, जय आम्रपाली, क्यों तरुण लच्छवी कुमारों के धुर से धुर अपना टकराती है? आर्य पुत्रों, क्योंकि भिक्खु संघ के साथ भगवान बुद्ध ने भात के लिए मेरा निमंत्रण किया है स्वीकार। जय आम्रपाली, 100,000 ले और इस भात का निमंत्रण हमें दे। आर्य पुत्र, यदि तुम पूरा वैशाली गणराज्य भी दोगे, मैं ये महान भात तुम्हें नहीं देने वाली। मेरा ये उत्तर सुन लच्छवी कुमार चटकाने लगे उंगलियां। हाय, हम आम्रपाली से परास्त हुए तो अब चलो बुद्ध को जीते। कोटी ग्राम पहुंचे बुद्ध की प्रदक्षिणा, उन्हें घर नहीं होता। पर बुद्ध ने मान मेरा ही रखा और कहा, रह जाएगी करुणा, रह जाएगी मैत्री, बाकी सब बह जाएगा। तो बहा काल नद में मेरा वैभव, राग की इच्छामती, राग की गंगा, राग की कृष्णा कावेरी, गरम राग की ढेरी ये काया, बहती रही सदियों इस तट से उस तट तक, टिमकता रहा एक अंगारा, तिरता रहा राग की इस नदी पर, बना ठना ठना बना, तेरा लगातार तेरी सोने की तरी, राग की इच्छामती, राग की गंगा, राग की कृष्णा कावेरी। झुर्रियों की पोटली में बीज थोड़े से सुरक्षित हैं, वहीं मैं डालती जाती हूँ अब इधर उधर। गिर जाते हैं थोड़े से बीज पत्थर पर, चिड़िया का चुग्गा बन जाते हैं, बाकी खिल जाते हैं जिधर तिधर चुटकी भर हरियाली बनकर। सुनती हूँ मैं गौर से आम्रपाली की बातें, सोचती हूँ कि कमंडल या लौकी या बीज कोश, जो भी बने जीवन, जीवन तो जीवन है, हरियाली ही बीज का सपना, रस ही रसायन है। कमंडल व मंडल बनाने की खातिर शरतकाल में जैसे पकने को छोड़ दी जाती है लतर में ही लौकी, पक रही है मेरी हर मांसपेशी तो पकने दो, उससे क्या, कितनी तो सुंदर है हर रूप में दुनिया।